अमेरिका में डॉलर्स की हुई जमकर बारिश, जानिए क्यों और कैसे। एक दिन अमेरिका के कैलिफोर्निया में अचानक रोड में पैसों की बारिश होने लगी। हाईवे पर एक ट्रक से पैसों का बैग गिरने के बाद वहां से गुजरने वाली गाड़ियों की लंबी लाइन लग गई। सड़क पर पैसे इस तरह फैल गए थे कि हर कोई उसको लूटने के लिए अपनी गाड़ी में से बाहर आने लगा। सोशल मीडिया में मौजूद इस वीडियो में दिख रहा है कि लोग सड़क पर पड़े कैश को कैसे उठा रहे हैं, खुश हो रहे हैं और वहीं हवा में भी उछाल रहे हैं। हुआ यह था कि एक ट्रक सैन डिएगो से फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉर्प की ओर जा रहा था। ट्रक में रखे बैग फट गए, जिसके कारण साउथ कैलिफोर्निया की सड़क पर कैश का अंबार लग गया। वीडियो में दिख रहा है कि दूर दूर तक लोग कैश को बटोरने में लगे हैं और नोटों को हवा में उछाल रहे हैं। ज्यादातर नोट $20 के ही थे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में।